अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है जी। मैं मोहम्मद शाहद। उम्मीद है कि सब भाई खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे जी, शादाब रखे और आसानियाँ पैदा फरमाए। अज़ीज़ कैटल फार्म एंड प्लाई सेंटर और साथ में अब डेयरी ड्रीम माशाल्लाह काफ़ी दिनों के बाद मैं तो वीडियो लगा रहा हूँ। वैसे DGF लाइव स्टॉक तारिक चौधरी साहब और शहजाद भाई अज़ीज़ कैटल फार्म के नाम से यूट्यूब चैनल है, उन पर प्रॉपर वीडियोज़ आ रही हैं। डेयरी ड्रीम का अल्हम्दुलिल्लाह हमने रिसेंटली काम शुरू किया है दूध का, और ये मुश्तरका नोयत का काम है। इन्वेस्टमेंट आपकी है, जितना प्रॉफिट होता है। पहले मंथ जो हमारी शेयरिंग थी वो 2300 रुपया थी, 2302 रुपये पर मंथ के। और परसों रात हमने जो कैलकुलेशन इसकी की है, निकाली है, तारिक भाई ने वीडियो भी लगाई है इसके मामले में। 1900 रुपया पर 1 लाख रुपया के ऊपर हमारे जो मेंबर्स हैं उनको आया है। इसमें हमारा प्रॉफिट कम हुआ है, काफ़ी हमने कम किया है। दूध का रेट कम था, लेकिन हमने अपने मेंबर्स को यानी के साथ चलाने के लिए अपना डाउन कर लिया थोड़ा सा। चले आगे चल के इंशाल्लाह बेहतर हो जाएगा प्रॉफिट। तो फिर अपने जो हमने बातचीत की थी कि खर्चे निकालने के बाद 50-50 करेंगे इंशाल्लाह, उस पर चलेंगे। और पलाई के लिए स्पेशल वीडियो है आज की। पलाई के लिए फुल टाइम है इस वक्त। और ये जो मौसम अब आ गया ना, सर्दी ख़त्म हो रही है, छट रही है सर्दी। बछड़ा जिसने लेना है ले लें। मेरी ये बात आप जहन में रखें कि आज से 1 महीने के बाद बछड़ों के रेटों में ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। कुर्बानी के लिए, कुर्बानी 2023 के लिए। और जो दोस्त अफोर्ड करते हैं वो 24 का भी ले लें। अब 24 के मार्केट नहीं है बछड़े की, बिल्कुल जो 2024 का है। बाकी मैं आपको पलाई के जानवर चेक करवाता हूँ। कुछ जानवर वीडियो एंड तक वॉच करें, लाइक भी करनी है, अच्छी लगे दोस्तों के साथ शेयर भी करें। बाकी नंबर तारिक भाई का स्क्रीन के ऊपर है, ऊपर वाला, और नीचे वाला शहजाद भाई का नंबर है। इन पे कॉल करें, व्हाट्सअप करें, पलाई की मालूमात लें। डेयरी ड्रीम में हमारे साथ दूध का कारोबार करना चाहते हो तो उसमें शामिल हो जाएं। बाकी मैं आपको दिखाता हूँ सारा। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह धूप निकली हुई है काफ़ी हद तक, और जानवर जो है खुराक खा पी के बैठ चुके हैं। इस वक्त तकरीबन सुबह 6 बजे की डाली हुई है खुराक। मैं असल में इनको चाहता नहीं हूँ। और ये जो खुरली है ये हमारे 2024 के बछड़े हैं। 2024 का माल इस पे आ रहा है। ये 1-2 इसमें गायें हैं और बाकी जो हैं फीमेल हैं कुछ, और बाकी 2024 के बछड़े भी हैं। वो सामने डेयरी ड्रीम का प्रोजेक्ट है। इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास 13 के करीब गालबन गायें हैं जो कि इस वक्त मिल्किंग पे हैं। 1-2 को सिमन भी हो चुके हैं माशाल्लाह। और ये इस वक्त बैठे हुए हैं टाइगर अज़ीज़ कैटल फार्म के। मैं इनको डिस्टर्ब नहीं करना चाह रहा असल में। ये आप नोट करें, सारे जानवर खा पी के बैठे हुए हैं। 18,500 रुपये पे हैं ये जानवर जो बड़े हैं। पलाई पे 18,500 रुपया पर मंथ का इस वक्त हमारा चल रहा है। और 13,500 रुपया है नॉर्मल जानवर का। जिन बछड़ों का वज़न नॉर्मल है, कम वज़न वाले हैं, उनकी 13,500 पलाई है। ये बछड़े जो है, ये खुरली पहले बंद थी क्योंकि धुंध होती थी तो ऊपर से बारिश होती थी दरख्तों की वजह से। लेकिन अब क्योंकि मौसम हो गया साफ़, धुंध ख़त्म हो गई है और वो ओस नहीं होती। ये बछड़े जो हैं, ये सारी खुरली भी हमारी 13,000 और 18,500 पे है। बड़े बछड़े हैं और ये आज इनको खुराक डाली हुई है, बल्कि खा पी चुके हैं माशाल्लाह। ये आप चेक कर सकते हैं पलाई। जानवर आपका होगा, जानवर आपका अच्छा लें, नाफ जालर वाला लें, बेशक साहिवाल लें, चोलिस्तानी लें, या फिर इस तरह के अबलग प्रिंट में लें। ये हर बंदे का अपना शौक़ है। ये है हर बंदे का अपना शौक़ कि आप किस तरह का बछड़ा ख़रीदते हैं। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह, जैसा शौक़ है। बाकी बछड़ा बन जाता है, कोई भी हो, नाफ जालर में हो, बनने वाला हो। खूबसूरती होती है कलर की, पिंक नोज़ होते हैं, कईयों की आंखें नीली होती हैं माशाल्लाह। बड़े बड़े खूबसूरत बैल भी हैं। बाकी जो चोलिस्तानी हैं वो भी गुलाई में हों, बने हुए हों, अच्छे हों तो बन जाता है जानवर माशाल्लाह। जैसे ये अब चोलिस्तानी है लेकिन ज़बरदस्त है। बाकी नंबर तारिक भाई के मैंने छोड़े हुए हैं स्क्रीन के ऊपर। कोई भी दोस्त इंटरेस्टेड हो आप कांटेक्ट करें। हासिलपुर सिटी है हमारा और ज़िला हमें लगता है बहावलपुर, पंजाब के अंदर। ईद के मौके पे इनकी डिलीवरी होगी पूरे पाकिस्तान में, जहाँ जहाँ का ये माल है। KP के पेशावर यानी कि, उसके बाद इस्लामाबाद, फैसलाबाद, लाहौर सिटी, मुल्तान सिटी, और उसके बाद हमारे पास कराची और अंदरून सिंध से भी कुछ जानवर हैं हमारे पास। ये सारा माल जितना भी आप देख रहे हैं बछड़ों के मामले में
ये तकरीबन 96% 95% माल दोस्तों का है। कुछ बछड़े इसमें 5-7 बछड़े हैं जो फॉर सेल वाले हमारे पास खड़े हुए हैं। कोई दोस्त अगर इंटरेस्टेड हो आप हमसे भी ख़रीद सकते हैं। हम बेचते नहीं हैं, हम सिर्फ वो सर्विस देते हैं कि कोई भी दोस्त लेने वाला हो, हमें जितने का पड़ रहा होता है हमारे फॉर्म पे हम उतने का दे के अपना हिसाब जो है वो उसके खाते में डाल देते हैं। उसमें प्रॉफिट नहीं होता हमारा, क्योंकि हमारा सेल परचेज़ का काम नहीं है बछड़ों का। ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह खूबसूरत जानवर हैं, एक से बढ़कर एक बछड़ा है। ये चेक करें माशाल्लाह बिल्कुल फिटफाट। अब आया है मौसम बनने का और अब ले भी लें। जिन दोस्तों के पास नहीं है और जिन्होंने लेने हैं वो ले लें। अब बेहतरीन टाइम है, ग्रोथ भी बड़ी आ रही है इसमें इंशाल्लाह। ये अब जो सीज़न शुरू हो गया है यहाँ पर बड़ी जानवरों की ग्रोथ होती है, दरख्तों के नए पत्ते निकलते हैं और जानवर जो हैं इनके माशाल्लाह समझ लें कि नए बाल भी आते हैं और इनके ऊपर एक वार आते हैं ग्रोथ के। इंशाल्लाह आप नोट करेंगे कि ये 5-6 महीने रह गए हैं, जानवर जो है इंशाल्लाह जो कसर रह गई है वो निकल जाएगी। ये जी माशाल्लाह ये सब्ज़ चारा भी साथ में अब डाल रहे हैं हल्का हल्का एज ए सैलड। प्रॉपर फीड नहीं है जो सब्ज़ चारा है, ये सिर्फ इसलिए दे रहे हैं ताकि जानवर जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा माल उठाएं। ऊपर जब थोड़ी साइलेज और वंडा और जब ऊपर उसके वंडा आता है ना सब्ज़ चारे के साथ में, तो फिर माशाल्लाह जानवर शाम को ऐसे होते हैं जैसे माशाल्लाह ढोल बने हुए, ढोल ऐसे फुल होते हैं। ये आप देख सकते हैं किसी भी बछड़े में कोई कमी नहीं है। इस वक्त भी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह ये माल हमारा तैयार है कुर्बानी के लिए, लेकिन हमारे पास अभी बड़ा टाइम है। इंशाल्लाह इनकी और ख़िदमत होगी और ये बड़े ज़बरदस्त बैल बनेंगे अल्लाह ने अगर चाहा तो इंशाल्लाह। अल्लाह पाक इनको सलामत रखे। बाकी नंबर स्क्रीन के ऊपर हैं। कोशिश होगी कि इंशाल्लाह सुपर टीवी पे भी डेली बेसिस पे इनकी वीडियोस अपडेट आपको दी जाए, अजीज़ कैटल फार्म की, डेयरी ड्रीम की। और बाकी मालूमात के लिए तारिक भाई से कांटेक्ट करें या शहजाद भाई का नंबर है।